गाड़ी के लाइसेंस और पेपर दिखाओ। दिखाओ। पेपर और लाइसेंस तो ठीक है, पर चालान कटेगा। क्यों? बेल्ट नहीं पहनी है इसलिए। मेरी पैंट इतनी भी ढीली नहीं है कि मुझे बेल्ट लगानी पड़े। डॉन को सब कानून पता है और डॉन हमेशा कानून हाथ में लेता है, तोड़ता नहीं है। और कानून ये है कि गाड़ी के अंदर बैठकर सीट बेल्ट लगाने का है, बाहर बैठकर नहीं।